ओ नो, ये क्या? अरे इधर तो डायनासोर ने हैक कर रखा है। अरे इधर हेलीकॉप्टर भी खड़ा हुआ है और बेबी भी बैठा हुआ है। चलो देखते हैं क्या होता है। और ये देखो हमारे डांसिंग बॉय को हमारे को अलग अलग खा रहे हैं डायनासोर। अरे ये देखो स्पाइडरमैन गोली मार रहा है। अरे ये क्या, घर के पास रखी हुई है कांच की गोलियां और ट्रैक्टर में दो दो ट्रॉलियां जुड़ी हुई हैं। एक ट्रैक्टर कांच की गोलियों को कहाँ लेके जा रहा है? ओ नो, अरे इधर क्या, ये जेसीबी गड्ढा खोद रही है। और ये देखो, अरे इधर तो ड्रैगन है, आग फेंकने वाला ड्रैगन। लगता है जेसीबी इसको दबा रही है। ओके, बहुत बढ़िया। ये देखो सारे सुपर हीरो फिश गेम खेलने के लिए आए हैं। और लगता है ये देखो ट्रैक्टर से आए हैं और ट्रैक्टर को रास्ते में ही छोड़ दिया, ट्रेन के रास्ते में। ट्रेन आगे आएगी, टक्कर लग जाएगी। और ये ब्लैक पैंथर कहाँ जा रहा है? ये क्या? अरे ये तो रिमोट कंट्रोल कार है, बहुत बढ़िया कार है। ये देखो ऑटो रिक्शा, जीप और जू भी है। इसमें लायन बैठा हुआ है और हाथी बैठा हुआ है। चलो चलते हैं आगे की ओर। अरे हेलीकॉप्टर, चलो इसे साइड रखते हैं। बहुत बढ़िया। और ये देखो ड्रैगन, इधर तो डायनासोर आए हुए हैं और इनको हम गोली मरवाएंगे सुपर हीरो से। ये देखो, अरे सुपर हीरो, बहुत बढ़िया। ये क्या है? स्पाइडरमैन। और हमारा सुपर हीरो स्पाइडरमैन, बहुत बढ़िया। मारो गोली, मारो इनको। बहुत गंदे जानवर हैं, हमारे बेबी को खा रहे हैं। देखो इनकी गर्दन अलग कर दी है। बहुत बढ़िया, मारो इनको, गोली मारो। बहुत बढ़िया। ये देखो सारे डायनासोर को गोली मार दी है। थैंक यू स्पाइडरमैन, थैंक यू हमारी मदद करने के लिए। आपको बेबी ने बुलाया है। थैंक यू स्पाइडरमैन, बहुत बढ़िया। अब इनको डंपर ट्रक में भर के लेके जाएंगे और इन्हें कहीं जंगल में छोड़ देंगे, क्योंकि इनको सभी को गोली लगी हुई है। चलो चलो चलो, बहुत बढ़िया। बुम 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 बुम। ये देखो, बहुत बढ़िया, मारो गोली। ओके, चलो। वाओ, ये देखो, और हमारा डांसिंग बेबी भी तैयार हो चुका है। चलो डांस करने के लिए। अब देखो स्पाइडरमैन देख रहा है, स्पाइडरमैन कह रहा है मैं भी देखूंगा आपके डांस को। बहुत बढ़िया। वाओ, ये देखो ट्रेन चुक चुक करती हुई आ रही है स्पीड से। लगता है ऐसा जैसे मेट्रो ट्रेन चल रही हो, बहुत स्पीड से चल रही है। वाओ, बुम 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 करती हुई चल रही है। और हम अपने डांसिंग बॉय को भी चलाते हैं। ये देखो डांसिंग बॉय चल रहा है और डांस कर रहा है। देखो पूरी पटरी के बीच में झूम झूम के नाच रहा है। बहुत बढ़िया। और ये देखो चला रहा है। और बेबी भी इनका डांस देखने के लिए आए हुए हैं। और ये देखो, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वाओ, ये देखो, ये तो दो दो ट्रालियां हैं और इन सभी में कांच की गोलियां भरी हुई हैं, कंचे बोलते हैं। वाओ, कंचे। ये देखो, और जेसीबी, चलो और गहरा गड्ढा करो आप, क्योंकि ये ड्रैगन है, ये वापस से आ जाएगा। मारो, इसको भी दबाओ। ये देखो आग फेंक रहा है ड्रैगन, बहुत गंदा जानवर है ये, आग फेंकता है। और चलो इसे दबा दो, जमीन में दबाएंगे इसे जेसीबी की मदद से। बहुत बढ़िया जेसीबी, गुड वर्क। वाओ, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। चलो चलो चलो, जेसीबी दबा रही है इसको। और ये देखो इकसार कर दिया, बहुत बढ़िया। वाओ, थैंक यू जेसीबी, थैंक यू हमारी मदद करने के लिए। आप घर के पास खड़े हो जाओ, क्योंकि आपका यही स्थान है। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। ओ चलो चलते हैं आगे की ओर। ये देखो सारे सुपर हीरो ट्रैक्टर लेके आए हैं और इन्हें रास्ते में खड़े कर दिया, ट्रेन के रास्ते में खड़ा कर दिया इन्हें। चलो इन्हें वापस कर देते हैं और ट्रेन को चलाएंगे। ये देखो, बहुत बढ़िया, इंडियन रेलवे चुक चुक करती हुई जा रही है। चलो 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 चलो, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। वाओ, चलो चलो चलो, बहुत बढ़िया। वाओ। और गाइस, हमारी वीडियो पसंद आए तो साइड में रेड वाले बटन को दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। ये देखो हमारी, अरे ये देखो फिश गेम चालू हो गया। छोटी वाली फिश पकड़ते हैं, क्योंकि बड़ी वाली फिश बहुत मुश्किल से आती है। चलो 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 चलो, ये देखो आ गई फिश और बड़ी वाली भी आ गई। ओ क्या बात है, आज तो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया गाइस। ये देखो छोटी वाली भी आ गई। चलो चलो चलो, और पकड़ते हैं और पकड़ते हैं।